किसान अपने अमरूदों के बगीचे में रहता था। पास में ही एक कबूतर भी रहती थी। कबूतर माँ बनने वाली थी तो बरसात से पहले एक घर ढूंढने लगती है। लेकिन इस बार बरसात अचानक आ जाती है। किसान भी बरसात के जल्दी आने से अपना घर पूरा नहीं कर पाता है। कबूतर किसान के पास आती है और मदद मांगती है। किसान का घर भी कबूतर को सुरक्षित नहीं रख पाता था, तो किसान और कबूतर बरसात में ही सुरक्षित जगह खोजने लगते हैं। कबूतर अब पेट दर्द से और आगे नहीं बढ़ पाती थी। तभी किसान को पास में ही एक टूटा घर दिखाई देता है और कबूतर को उसमें ले आता है। बारिश थमने का नाम ही नहीं ले रही होती है। फिर रात में ही कबूतर अंडे दे देती है और कुछ दिनों में अंडों से बच्चे बाहर आ जाते हैं। लेकिन किसान चुपचाप आंसू बहाने लगता है।